ब्लैक बोल्ट एक ऐसा कैरेक्टर जो अपने विस्पर से पूरी सिटी को तबाह कर सकता है और कॉमिक्स में तो यहाँ तक दिखाया गया है कि वो अपने कुछ वर्ड से पूरी प्लेनेट को डिस्ट्रॉय कर सकता है और ये कैरेक्टर अभी मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस के अंदर दिखाया गया था। खैर इस सीन की बात ना करे तो ही अच्छा है, पर क्या हो अगर ब्लैक बोल्ट को छींका जाए। तो भाई कॉमिक्स के अंदर ब्लैक बोल्ट काफी हार्डकोर ट्रेनिंग करता है, तो उसके अपने वर्ड्स के ऊपर काफी अच्छा कंट्रोल है, पर अगर उसे गलती से छींक आ भी जाती है तो उससे उसकी पावर्स एक्टिवेट नहीं होती, क्योंकि ब्लैक बोल्ट की पावर उसके वर्ड्स में है, ना कि उसके वॉइस के अंदर। कॉमिक्स के अंदर काफी सारे ऐसे मोमेंट आते हैं जिसके अंदर छींक या उबासी लेता है, पर उससे कभी भी किसी को डिस्ट्रक्शन नहीं होता है। तो अगर तुम्हें ये फैक्ट अच्छा लगा हो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करते जाना।